नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट, फिजिकल टेस्ट एवं फाइनल रिजल्ट से जुड़ी अपडेट आ चुकी है। अभी दैनिक जागरण न्यूज के माध्यम से ये अपडेट दी गई है। बिहार एसएससी 12,140 पदों पर करने जा रहा है नियुक्ति। जाने किन किन पोस्ट के लिए होगा टाइपिंग टेस्ट। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से 12,140 पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट अब अप्रैल महीने में आयोजित होगा। टाइपिंग टेस्ट के लिए सेंटर नहीं मिलने के कारण जांच परीक्षा के लिए लगातार समय परिवर्तन हो रहा है। बता दें कि बिहार एसएससी की ओर से टाइपिंग टेस्ट लेने के लिए टेंडर किया गया था, लेकिन इसमें कोई भी सेंटर के लिए आगे नहीं आया। इसके बाद दोबारा प्रक्रिया की गई है। इसके लिए 25 मार्च तक का समय दिया गया है। इसके बाद परीक्षा लेने की तिथि तय की जाएगी। पुलिस विभाग के पदों के लिए फिजिकल परीक्षा की तैयारी की जा रही है। इसके लिए आयोग की ओर से पुलिस विभाग को फिजिकल टेस्ट लेने के लिए अधियाचना भेजी गई है। पुलिस विभाग के निर्देशन में ही शारीरिक दक्षता परीक्षा आयोजित की जाएगी। राजस्व कर्मचारी के लिए नहीं, पंचायत सचिव के लिए होगी टाइपिंग। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि राजस्व कर्मचारी के 4353 पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं लिया जाएगा। पंचायत सचिव के लिए निर्धारित करीब 3161 पदों के लिए अधियाचना ली जाएगी। उन्होंने स्पष्ट किया है कि विभाग की ओर से ही अधियाचना में टाइपिंग परीक्षा लेने का निर्देश दिया गया है। इसके कारण परीक्षा लेना अनिवार्य दिख रहा है। टाइपिंग के लिए हिंदी में मंगल फॉन्ट का उपयोग होगा, जबकि अंग्रेजी के लिए किसी भी फॉन्ट की वैधता नहीं रहेगी। टाइपिंग टेस्ट एवं शारीरिक दक्षता परीक्षा अप्रैल में आयोजित की जाएगी। जून महीने में अंतिम परिणाम जारी किए जाएंगे। तो टाइपिंग टेस्ट एवं फिजिकल टेस्ट अप्रैल में आयोजित की जाएगी। जून में इसका फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। वहीं पंचायत सचिव के लिए भी आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो देखिए, बिहार एसएससी के द्वारा ये सभी प्रक्रिया कब से शुरू की जाती है, इसके रिलेटेड जैसे कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।